इमाम ज़ैनुल आबिदीन सारी रात रोया करते थे। उनके एक खादिम ने कहा, हजरत आप सारी रात क्यों रोते? तो वो फिर रोने लगे और फरमाया, मेरे दोस्त याकूब अलैहिस्सलाम का यूसुफ गुम हुआ था, मिल गया था, लेकिन एक की जुदाई में 40 साल रो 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 आंखें खत्म कर दी। मैंने इन आंखों से सारे घर को ज़बह होते देखा।